अगर किसी को भी इस मौसम में, क्योंकि सर्दी गर्मी मिक्स मौसम होता है, दिन में धूप हो जाती है, रात को ठंड हो जाती है, तो इस मौसम में इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ता है। लेकिन वो इन्फेक्शन आपके नुकसान के लिए नहीं आता, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए आता है। तो करना क्या है, हमें इतना करना है कि जैसे ही पहला लक्षण आए, जुकाम का, बुखार का, खांसी का या कोई भी फ्लू का लक्षण आए, आपने इमीडिएटली खाना छोड़ देना है। गर्म पानी, हर्बल टी या काढ़ा या सौंफ, इलायची, तुलसी, अदरक और हल्दी, इनका एक काढ़ा बना के पीना शुरू कर देना है। नारियल पानी पीना है, फ्रूट जूस पीना है, खाना बिल्कुल छोड़ देना है। रोटी, चावल, दूध की बनी छोड़ देनी है चीज़ें। 3 से 4 दिन में आप बड़ी आसानी से रिकवर कर जाएंगे, ठीक हो जाएंगे।